165 meters, 1 degree Celsius temperature decreases. 1 degree Celsius temperature decreases. After every 165 meters of a height, 1 degree Celsius fall has comes in a temperature. This process has continued till the extent of troposphere. नॉर्मल लैप्स रेट. इसी कारण जून के मंथ में प्लेन्स में, पंजाब प्लेन्स में हाई टेम्परेचर होता है और माउंटेन्स में लो टेम्परेचर रिकॉर्ड किया जाता है. ठीक है ना. दिस रेट ऑफ फॉल इन टेम्परेचर हैज कंटिन्यू टिल द एक्सटेंट ऑफ ट्रोपोस्फियर. व्हाट इज एक्सटेंट ऑफ ट्रोपोस्फियर? सॉरी, लिटिल बिट लाउडर. यस, 50. आपने पढ़ा होगा लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर, ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, मेसोस्फीयर, आयनोस्फीयर, थर्मोस्फीयर, एक्सोस्फीयर. पढ़ा हुआ है, बस वही पूछा मैंने. एक्सटेंट ऑफ अ ट्रोपोस्फीयर 15,000-1400 किलोमीटर की हाइट तक तो एक्सोस्फीयर है. बस आप 15,000 में पहुंच गए अर्णव सूरी. आप स्पेस में है, आप स्पेस में है और मेरे ख्याल से आप मार्स तक पहुंच चुके हैं. मार्स, आप मार्स तक पहुंच चुके हैं. 16,000 किलोमीटर आपने कहा था. 13 किलोमीटर फ्रॉम द मीन सी लेवल टिल दैट एक्सटेंट द टेम्परेचर हैज रेगुलरली डिक्रीजेस. आफ्टरवर्ड्स टेम्परेचर स्टार्ट्स टू इंक्रीज विद इंक्रीज इन हाइट ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ अल्ट्रावायलेट्रीज. अल्ट्रावायलेट्रीज. सो क्लियर. दोस रीजन्स, दोस कंट्रीज विच आर हैविंग द माउंटेनियस रीजन्स, they are having as a cold weather conditions comparatively the plain surface areas. ठीक है ना. जहां mountains होंगे earth के ऊपर, उन areas में high temperature, sorry, low temperature record किया जाता है comparatively the plains. Clear? Altitude also influencing the climate of the earth. Third factor affecting the climate of the earth is a very good winds. Atmospheric pressure. Pressure exerted by the wind is known as a atmospheric pressure. Pressure exerted by the mass of air is known as a atmospheric pressure. Pressure exerted by the mass of air is known as atmospheric pressure. Atmospheric pressure has inversely works in relation to the temperature. If the temperature is a higher pressure, it will be as a lower. If the temperature is a low pressure, it will be as a higher. The reason is why? Because during as a high temperature, when the high temperature has records on the surface of the earth, winds are heated up, which becomes as a lighter. Light winds, light objects are rises in upward direction. हल्की चीजें उड़ जाती हैं. Warmer air is a light in nature. Light air is a rises in upward direction. Their position has takes place by the cold air, which is a heavier. ठंडी हवा हैवी होती है, वो सरफेस के साथ रहती है. ठीक है ना. वार्म एयर हल्की होती है, वो राइज कर जाती है, ऊपर चली जाती है. ठीक है ना. हाँ जी, एक वार्म एयर नीचे नहीं, वो ऊपर चली जाती है, उसकी जगह ठंडी हवा आ जाएगी जो हैवी होती है. ठीक है ना. अगर हाई टेम्परेचर है, एरिया हैज एक्सपीरियंस्ड अ हाई टेम्परेचर, area has experienced a high temperature, pressure will be as a lower. If the area has experienced a low temperature, means poleward areas, polar regions, where the source of light, source of a heat is not present. Under such circumstances, these areas are experienced a high atmospheric pressure. So winds are generally moving from the high to the low pressure areas, means poleward towards the equatorial areas. Winds ki movement chalti hai. Theek hai na? Equator mein winds rise kar jati hai, uski jagah par poleward area se winds aa jati hai. जब वो ठंडी हवाएं इक्वेटर वर्ड चलती हैं, दे आर डिक्रीजिंग द सरफेस टेम्परेचर ऑफ देयर एडजॉइनिंग प्लेसेस. उसके रास्ते में जितने कॉन्टिनेंट्स आएंगे, फॉर एग्जांपल, व्हेन वी स्टार्टिंग टू मूव फ्रॉम अ नॉर्थ पोल टुवर्ड्स अ इक्वेटर, फर्स्ट एज अ यूरेशिया विल कम, यूरोप, एशिया एंड नॉर्थ अमेरिका, देन एज द सेंट्रल पार्ट्स ऑफ एशिया, देन एज अ साउथ ईस्टर्न एशियन कंट्रीज. जैसे जैसे वो विंड्स आगे बढ़ेंगी, उन एरियाज में टेम्परेचर को डिक्रीज करती चली जाएंगी. ठीक है ना. सो विंड्स जनरली मूविंग फ्रॉम हाई टू लो प्रेशर एरियाज. Clear? This is also one of the factor affecting as a climate of earth. India mein during the summers, stand properly. During as a summers, when the high temperature records in a plains, Punjab, Haryana,
हाई टेम्परेचर होता है उस टाइम पे लो प्रेशर डेवलप होता है, विंड्स आर मूविंग फ्रॉम अ साउथ टुवर्ड्स अ नॉर्थवर्ड, ठीक है ना। इंडिया का साउथ क्या है, जो तमिलनाडु केरला उन एरिया से विंड्स मूव करती हैं, कहां को, पंजाब हरियाणा उत्तर प्रदेश की साइड, बिकॉज लो प्रेशर डेवलपिंग ओवर सेंट्रल इंडिया ड्यू टू द समर्स एंड एज कंपेयर टू दिस सदर्न इंडिया हैज एक्सपीरियंस्ड अ लोअर टेम्परेचर, कोल्ड नहीं कह सकते, मॉइस्ट होता है वहां पर, मॉडरेट होगा वहां पर। यस बच्ची, विंड्स बनती नहीं है, द मिक्सचर ऑफ अ गैसेस इज नोन एज अ एयर, व्हेन एयर हैज डिस्प्लेस्ड फ्रॉम देयर पोजीशन इज नोन एज विंड, ठीक है ना। गैसेस प्रेजेंट है एटमॉस्फेयर में, ठीक है, वो गैसेस जब अपनी जगह से डिस्प्लेस होती, मूव करती, उसको विंड कहा जाता है, बनती नहीं है, ठीक है। इफ द विंड हैज मूविंग फ्रॉम इक्वेटर टुवर्ड्स अ पोलवर्ड एरिया, दीज विल बी एज अ वार्म विंड्स, जैसे लू सुना है आपके एरिया में ब्लो करती ड्यूरिंग द समर, इट्स अ हॉट एंड ड्राई विंड, ठीक है। इसी के कंपैरेटिवली सी ब्रीजेस होती हैं विच आर मूविंग फ्रॉम अ सी टू द लैंड एरियाज, अगर विंड्स आर मूविंग फ्रॉम अ सी टू लैंड दे विल गेन द मॉइस्चर, उनमें मॉइस्चर होगा, ह्यूमिडिटी होगी, उसी से रेन होती है, ठीक है। नेक्स्ट फैक्टर अफेक्टिंग द क्लाइमेट, टिल देयर एनी क्वेश्चंस, टिल देयर एनी क्वेश्चंस, जिसको है वो बोलेगा, जिसको है नहीं है, इफ आई आस्क एनी ऑफ अ क्वेश्चन यू हैव टू आंसर, if everything is a clear, वो contours होते हैं, contours, any other, किस 13 किलोमीटर की हाइट तक टेम्परेचर कम होता रहता है, उसके बाद स्ट्रेटोस्फीयर स्टार्ट होती है जिसमें ओजोन लेयर है, ओजोन has receives the, it absorbs the UV rays, UV rays has increasing the surface temperature, जैसे जैसे हाइट पे जाओगे 13 किलोमीटर से अबव जाओगे टिल 1400 किलोमीटर टेम्परेचर कंटिन्यूअसली एज अ स्टार्ट्स टू इंक्रीज यूवी रेस की प्रेजेंस के कारण। यस नाउ जी आप लैंड टू सी व्हेन द विंड्स आर मूविंग फ्रॉम लैंड टू सी दीज आर द ड्राई विंड्स और उसे रास्ते में कोई मॉइस्चर के लिए रिवर लेक ओशन कुछ नहीं है देन दीज विंड्स विल बी एज अ ड्राई दे विल नॉट कॉज अ रेनफॉल उससे टेम्परेचर इंक्रीज होगा एरिया में ठीक है। एनी अदर यस लास्ट भी लास्ट आया नहीं एटमॉस्फेरिक प्रेशर जिन जगहों पे अर्थ के उस एरिया में जहां एयर की प्रेजेंस विंड्स की प्रेजेंस अबंडेंस में है लार्ज क्वांटिटीज में ठीक है ना ये वो एरिया होंगे जहां पे कोल्ड वेदर होता है ठंड ज्यादा होती है अगर टेम्परेचर लो होगा तो प्रेशर हाई होगा अगर गर्मी ज्यादा होगी तो प्रेशर लो होगा ठीक है ना इसी कारण विंड्स आर मूव फ्रॉम अ पोलवर्ड एरिया टुवर्ड्स अ इक्वेटोरियल एरियाज ठीक है 90 डिग्री नॉर्थ पोल से इक्वेटर वर्ड विंड्स की मूवमेंट होती है। एनी अदर इंस्ट्रूमेंट यूज फॉर मेजरिंग द ह्यूमिडिटी को मेजर करने के लिए इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है और यस एनी अदर HYTHER जी आमागो जस्ट यूज HYTHER एनी अदर नो बडी रोल नंबर ये मेरा रोल नंबर सो लेट्स कंटिन्यू ठीक है Yes, Jasprit Singh, Manpreet Singh, Jasprit Singh. When we are moving away from the water bodies, reason, dry winds. Jia Mago said, when the winds are moving from a land areas towards the sea, agar unme moisture nahi hoga, then the winds, it will be as a dry. Dry winds increasing the temperature. Usse temperature badhta hai. Theek hai na? If the winds are moving from the sea towards the land area, sea breezes. These winds are gaining the moisture and decreasing the surface temperature of the adjoining areas. इसी कारण southern India में throughout the year winters नहीं आते पूरा साल southern India में winters नहीं आते summers रहते हैं या moderate रहेगा temperature. Winters कभी नहीं आएंगे Reason winds are moving from sea to the land areas. उसी के comparatively जैसे जैसे आप northward जाते जाओगे north of a tropic of cancer, the areas are experiencing the extreme weather conditions. Punjab, Haryana, Uttar Pradesh, Delhi, Rajasthan. These areas which are experiencing extremely hot during the summers and cold during the winters. Clear?
दिस इज वन ऑफ द फैक्टर्स अफेक्टिंग द क्लाइमेट ऑफ इंडिया टिल फॉरेन कंट्रीज। जब आप कनाडा की बात करो, रशिया की बात करो, दीज आर द टेम्परेट कंट्रीज। 23.5 degrees ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हैज पास्ड टू द मिड ऑफ द इंडिया। कैप्रिकॉन पास टू द मिड ऑफ द ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में स्नो नहीं पड़ती कभी, ठीक है ना, बिकॉज दीज आर द ट्रॉपिकल एरियाज। जो आप बात कर रहे हैं 66.5 degrees टेम्परेट एरियाज, टेम्परेट एरियाज, रशिया, इंग्लैंड, अमेरिका, इन एरियाज, ग्रीनलैंड, दीज आर द टेम्परेट रीजन्स, क्लियर। वहां टेम्परेचर, वहां समर्स का ड्यूरेशन छोटा होता है और विंटर्स ज्यादा होता है। रीजन क्या है? स्लांटिंग सनरेज। अगर सनरेज यहां है, इट विल बी क्रॉस अ लॉन्गर डिस्टेंस व्हेन वी आर मूविंग टुवर्ड्स, दे आर मूविंग टुवर्ड्स द पोल्स, इस कारण वहां टेम्परेचर लोअर रिकॉर्ड होता है थ्रू आउट द ईयर, ठीक है। नेक्स्ट फैक्टर, टेल देयर एनी क्वेश्चन, एनी क्वेश्चन, शबद प्रीत सिंह, एनी क्वेश्चन, डेसरो इज वेरी इंटेलिजेंट, थर्ड गर्ल, मगन्स नेबर, हाँ जी, व्हाट शी सेड, लिटिल बिट लाउडर, सन की रेस स्लांटिंग बढ़ेंगी, इस कारण यहाँ पे हाई टेम्परेचर होता है, फिर जहां वर्टिकल पड़ेंगी तो वहां गर्मी, वहां ठंडी होगी। आप कह रही स्लांटिंग सन रेस इंक्रीजिंग द सरफेस टेम्परेचर इन भोपाल, then the vertical sun rays will decrease the temperature, then extremely hot का भोपाल में month of June extremely hot weather conditions are prevails, why? Yes, you, Karanveer, sit down all of you. सॉरी, हाँ, एक ये बात है वो लैंड लॉक्ड एरिया है। दूसरी बात, दिव्या सिट डाउन, वेरी गुड, दिस इज अ लैंड लॉक्ड प्लेस मध्य प्रदेश, डिस्टेंस फ्रॉम द सी हैज इंक्रीजिंग व्हेन वी आर मूविंग टुवर्ड्स अ मध्य प्रदेश, भोपाल, नॉट उत्तर प्रदेश, यस। अदर रीजन व्हाई डू द भोपाल एक्सपीरियंस एक्सट्रीमली हॉट वेदर ड्यूरिंग द जून, यस, वो तो गुजरात से भी पास करती है, वहां नहीं होता। दिस इज ऑल्सो पास थ्रू द छत्तीसगढ़ ऑल्सो, गिया मांगो, सिट डाउन, समर सोलस्टिस एक्सप्लेन, हु विल एक्सप्लेन द समर सोलस्टिस, समर सोलस्टिस, सेकंड लास्ट गर्ल, समर सोलस्टिस, समर सोलस्टिस, सेकंड लास्ट गर्ल, यस, व्हाट इज हर नेम, रेशम प्रीत, आप हो, अच्छा, आंसर क्वेश्चन इज, भोपाल एक्सपीरियंस एक्सट्रीमली हॉट वेदर कंडीशन ड्यूरिंग द मंथ ऑफ जून, रीजन वन इज इट इज अ फार अवे फ्रॉम द Arabian Sea, this is one of the reason. It is located in a central parts of a country. Other important reason, in a month of a June, it experiences extremely hot. Factories, वो तो पूरा साल ही रहती हैं, factories काम नहीं करती, तो पूरा साल temperature high. मैंने कहा month June में ही होता है temperature. Magan, sit down. Yes, Magan. June में record किया जाता है highest temperature. कारण क्या है? Not static, they are dynamic in nature. Dynamic means movable, जो stable नहीं है. Yes, Havish Basi. It's not.